नमस्कार दोस्तों, मैं अनुपम आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने और आपके इस यूट्यूब चैनल एक्स्ट्राटेक वर्ल्ड में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में जिसकी मदद से आपकी बिल्कुल ऐसे समझिए कि ज़िंदगी ही बदल जाएगी। तो ऑनलाइन वर्क करने वाले, ऑनलाइन शॉप वाले के लिए ये सॉफ्टवेयर बेहद ही ज़रूरी है। तो जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो वहाँ से कर लेंगे इसको डाउनलोड करने के बाद में आप देख सकते हैं ये सॉफ्टवेयर बहुत ही छोटा है, बहुत ही जल्दी डाउनलोड हो जाएगा, कैसा भी आपका नेटवर्क हो। उसके बाद में ये कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो अभी बता देते हैं ये किस प्रकार से वर्क करेगा और क्या क्या हमको लाभ देगा। तो यहाँ पे सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूँ कि यदि आप यहाँ पे आपके पास 2 प्रिंटर हैं, यदि एक प्रिंटर ख़राब हो जाता है, उसमें स्कैनर है, तब भी आप फोटोकॉपी कर पाएंगे। तो आपको करना क्या है, सिंपली चूज स्कैनर, जहाँ से आप स्कैन करेंगे वो प्रिंटर चूज कर लीजिए और उसके बाद में अपना प्रिंटर चूज कर लिए जहाँ से आपको प्रिंट कराना है। तो इस प्रकार से आप यदि कोई प्रिंटर ख़राब है तब भी उससे वर्क ले सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आप स्कैनिंग कर सकते हैं, यहाँ पे डॉक्यूमेंट स्कैनिंग कर सकते हैं और यहाँ पे आप फोल्डर बना के उसके अंदर स्कैनिंग कर सकते हो और पीडीएफ भी स्कैन कर सकते हैं। आपने कई सारे सॉफ्टवेयर देखे होंगे जो पीडीएफ को कंप्रेस कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे यदि आप कहीं पे ऑनलाइन फॉर्म भर रहे हैं और आपको ज़रूरत है कम एमबी वाले पीडीएफ या फ़ोटो की या जेपीजी के किसी भी फाइल की, तब आपको यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। तो मान लीजिए कि यहाँ पे मुझे पीडीएफ करना है, तब मैं यहाँ पे पीडीएफ पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे पीडीएफ पे जैसे मैंने क्लिक किया, अभी यहाँ पे जो भी स्कैनर है सिर्फ वही दिखाई देगा, प्रिंटर नहीं दिखाई देगा। और यहाँ पे इमेज क्वालिटी, यहाँ पे से रेजोल्यूशन सबसे कम कर दीजिए और यहाँ पे क्वालिटी जो है इसकी ब्राइटनेस वगैरह सब कुछ कम कर दीजिए और उसके बाद में यहाँ पे प्रीव्यू पे भी क्लिक कर दीजिए। और उसके बाद में यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली यहाँ पे ये जो ये बटन दिया हुआ है इस पर क्लिक कर देना और यहाँ से स्कैनिंग होने लगेगी। उसके बाद में भी यदि आपको कोई परेशानी आती है तब आपको सिंपली यहाँ पे ये जो दिया है स्केलिंग, इसको जो है ये परसेंटेज कम कर देनी है। ये परसेंटेज कम करने से आपका जो है साइज और भी कम हो जाएगा। तो आप कोई भी अच्छा पीडीएफ अच्छी क्वालिटी में जो है 10 से 20 केबी में ही पा जाएंगे, जिससे कि आप कई सारे ऑनलाइन फॉर्म जो करते हैं वहाँ पे आपको आसानी होगी। तो यही था इस वीडियो में, बाकी आप यूज करेंगे तो जान ही जाएंगे किस प्रकार का ये सॉफ्टवेयर आपकी मदद करने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन को दबा दें जिससे कि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकें। और दोस्तों, पैन कार्ड पोर्टल लेने के लिए यदि आपने अभी तक पैन कार्ड पोर्टल नहीं लिया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके पेमेंट कर सकते हैं। साथ साथ एक व्हाट्सअप नंबर दिया है, यदि कोई क्यूरी है तो वहाँ से ले सकते हैं। जो पैन पीएसए पोर्टल है यूटीआई का, अपलोडिंग नॉन अपलोडिंग दोनों उपलब्ध हैं। साथ ही साथ इसका डिस्ट्रीब्यूटरशिप और सुपर डिस्ट्रीब्यूटरशिप दोनों उपलब्ध हैं। यदि आप कोई भी लेना चाहते हैं तो नीचे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा मैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।